होम रेमेडी लेके आए हैं जो वेदर चेंज के लिए खांसी का प्रॉब्लम सबके घर में ही हो रहा है। पहले तो आप 25 ग्राम लौंग ले लीजिएगा, उसको अच्छी तरह से रोस्ट कर लीजिएगा। करने के बाद मिक्सी ग्राइंडर में घुमा के उसको छान लीजिएगा। फिर 50 ग्राम अदरक लेके उसको अच्छी तरह से घिस लीजिएगा। घिसने के बाद उसको मलमल के कपड़े से छान लीजिएगा। छानने के बाद उसमें आप हनी मिला लीजिएगा। तीनों चीज़ एक संग मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद छोटे बच्चे लोग के 5 से 5 साल के नीचे बच्चे लोग को आधा चम्मच दीजिएगा और 5 साल से ऊपर बच्चे लोग को 1 चम्मच दे दीजिएगा। उससे खांसी का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।